नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है अर्जुन और आप देख रहे हैं आयुष्मान आयुर्वेद। आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे हिमालय कंपनी के कफलेट कफ सिरप की। तो चलिए वीडियो को जल्दी शुरू करते हैं। अगर इसकी पैकेजिंग को देखा जाए तो यहाँ पर लिखा हुआ है ड्राई इरिटेटिंग कफ एंड एलर्जिक कफ। इसका मतलब यह है कि इस सिरप का इस्तेमाल सामान्य खांसी के साथ साथ विशेष रूप से सूखी खांसी और एलर्जी के कारण होने वाली खांसी में किया जा सकता है। श्वास नली में अगर कोई अवरोध या रुकावट है तो शरीर अपने ऑटोमेटिक मैकेनिज्म द्वारा उस अवरोध को हटाने की जो प्रतिक्रिया करता है उसे खांसी कहते हैं। ड्राई कफ की समस्या को आयुर्वेद में वातज कास कहते हैं। यह समस्या शरीर में वात उत्पन्न होने से होती है। इस खांसी में कफ नहीं निकलता। सामान्यतः यह खांसी बदलते मौसम के कारण व धूल और धुएं के कारण हो जाती है। साथ ही में सब्जियों में लगने वाले छोक भी इसका कारण हो सकता है। कई बार यह समस्या आसानी से ठीक भी हो जाती है। अब बात करते हैं इस कफ सिरप के कुछ प्रमुख घटक की। वो है शहद, द्राक्षा, गुडुचि, वसाका, यष्टि मधु और विडंगा। इस दवा को आधा कप गुनगुना पानी करके 5 से 10 ml दवा मिलाकर दिन में 3 बार लिया जा सकता है। बच्चों के लिए यह मात्रा 5 ml रहेगी जिनकी आयु 3 से 12 साल की है। कफलेट कफ सिरप की कीमत 70 रुपये है, जो कि 100 ml की पैकिंग में आती है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, ज़रूरतमंद लोगों को शेयर कीजिए।